जय हिंद दोस्तों, ये है मेरी उड़ान चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बातें करेंगे सीआरपीएफ एससीएम की टाइपिंग टेस्ट कैसे पास करें, वो भी मात्र 2 महीने में। मात्र 2 महीने में। सुनने में तो ताज्जुब लग रहा होगा, लेकिन ये ताज्जुब की बात नहीं है, क्योंकि मैं भी 2017 बैच का सीआरपीएफ एससीएम हूँ और अभी सर्विस कर रहा हूँ। तो मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों को साझा करूंगा, क्योंकि मैं भी रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद मात्र 2 महीने में सीआरपीएफ एससीएम की टाइपिंग की प्रैक्टिस की थी और उसके बाद मैं क्वालिफाई कर दिया था, वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में। इसके पहले मैं कभी सीआरपी एससीएम का वैकेंसी देखा ही नहीं था। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को हमारी तरफ से अग्रिम बधाई और अग्रिम शुभकामनाएं कि आप लोग भी मेरी तरह सीआरपीएफ एससीएम की टीम ज्वाइन करेंगे। दोस्तों, किसी के बहकावे में नहीं आना है कि मैंने यार के दोस्त के बहकावे में, यार मैंने 2 बार 3 बार टाइपिंग दे दिया, यार मैं 3 बार से क्वालिफाई नहीं कर पा रहा हूँ, मेरा तो ये रहता है वो रहता है, मेरी स्पीड भी बहुत अच्छी रहती है, फिर भी पता नहीं क्यों वहाँ नहीं हो पाता है। ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि अगर मैं एक बार में क्वालिफाई किया हूँ और वो भी मात्र 2 महीने के प्रैक्टिस में, तो मैं आपको 100% भरोसा दिलाता हूँ कि आप लोग भी क्वालिफाई करेंगे। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। दोस्तों, मैं आप लोगों के जानकारी के लिए भी बता देता हूँ कि 2 महीना समय बहुत है। ये सीआरपी का भी माना हुआ समय है कि हम 2 महीने में टाइपिंग पास कर सकते हैं। क्योंकि आपको पता होना चाहिए, अगर आप इंग्लिश की टाइपिंग से आते हैं, सीआरपी में भर्ती होते हैं इंग्लिश की टाइपिंग देके, तो आपको यहाँ पे हिंदी टाइपिंग सिखाया जाता है। वो सबके लिए कंपलसरी है और हिंदी टाइपिंग के लिए 2 महीने का समय दिया जाता है। आप 2 महीने में हिंदी टाइपिंग का कोर्स करते हैं और आपको लास्ट में क्वालिफाई करना होता है। दोस्त, मैं भी इंग्लिश के ही टाइपिंग देके सीआरपी ज्वाइन किया था। मुझे भी 2 महीने का हिंदी कोर्स कराया गया और आपको ताज्जुब होगा कि मैं भी 2 महीने की ही प्रैक्टिस किया था। उसमें भी 2-4 दिन इधर उधर गैपिंग हो गया था और उस 2 महीने की प्रैक्टिस में मैं हिंदी में 61 की स्पीड लाया था। दोस्तों, मैं इसमें आप लोगों को एक सबसे बेहतरीन पॉइंट बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। हालांकि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है। मैं वीडियो तो मेरा मकसद बनाने का यही था कि मैं बताऊं कि सीआरपी की टाइपिंग मात्र 2 महीने में हम कैसे पास कर लें। लेकिन मैं सोचा कि अगर वीडियो बना रहा हूं तो मैं शुरू से ही सब कुछ थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है, लेकिन मैं आशा करूंगा कि आप लोग वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि लास्ट में मैं इसमें एक पॉइंट जोड़ा हूं, परफेक्शन। ये परफेक्शन पॉइंट तभी आता है जब एक आदमी उस एक्सपीरियंस से गुजरता है, और मैं उस एक्सपीरियंस से गुजरा हूं और एक्सपीरियंस सफल होने के बाद मैं आप लोगों को अपना एक्सपीरियंस साझा कर रहा हूं। दोस्तों, घबराइएगा नहीं। मैं सीआरपी एससीएम की टाइपिंग मात्र 2 महीने में पास करने के लिए 4 पॉइंट बताऊंगा। 4 पॉइंट में एक पॉइंट तो हम अपना सीआरपी की रिक्वायरमेंट क्या है उसके बारे में बता दे रहा हूं, क्योंकि ये भी जानना जरूरी है। तो इसमें कोई लंबा समय नहीं दिया हूं, तो एक मोटी मोटा मैं सीआरपी की रिक्वायरमेंट क्या है उसके बारे में बताऊंगा। बाकी लास्ट में हमारा 3 पॉइंट लास्ट वाला होगा, जिसपे हमें जरूर से जरूर सुनना है और जरूर से जरूर उस चीज का एक्सपीरियंस लेना है और उस चीज के बारे में सोचना है कि हाँ, क्या ये चीज सही है। और सबसे बेहतरीन चीज ये है कि जो लास्ट में मैंने एक परफेक्शन को पॉइंट बनाया है, लाजवाब है। आइए दोस्तों, देखते हैं ये 4 पॉइंट क्या है। सबसे पहला पॉइंट है टाइपिंग के लिए सीआरपीएफ की रिक्वायरमेंट। पहला पॉइंट है रिक्वायरमेंट। दूसरा है ये तो सीआरपी की रिक्वायरमेंट है, फर्स्ट पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है कि ये मेन टाइपिंग के लिए पॉइंट है कि हम 2 महीने में टाइपिंग कैसे पास करेंगे, उसके लिए खास ये 3 नीचे वाला 3 पॉइंट है। टाइपिंग के लिए है दूसरा बेसिक, तीसरा है एडवांस, चौथा है परफेक्शन। ये 4 पॉइंट है। 4 पॉइंट में मेन हमारे यही 3 नीचे वाला 3 पॉइंट है। इसमें मैं बताऊंगा कि 2 महीने में सीआरपी की टाइपिंग कैसे पास करें। बाकी ये तो हमारा बेसिक है कि सीआरपी की टाइपिंग के बारे में रिक्वायरमेंट क्या है, तो मैं सोचा कि इसके बारे में ब्रीफ दे देता हूँ शॉर्ट में। तो ये रिक्वायरमेंट आपको बताएगा, बाकी ये नीचे का 3 पॉइंट बताएगा हमें कि हम 2 महीने में सीआरपी की टाइपिंग कैसे पास कर सकते हैं। मैं उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोग ये वीडियो स्किप नहीं करेंगे, और मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूं और आग्रह करता हूं कि लास्ट वाला पॉइंट जो परफेक्शन है, इसको आप लोग जरूर देखिएगा, क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और मुझे उम्मीद है कि अगर इस चीज को आप फॉलो करेंगे तो आपको पक्का इस चीज में सकारात्मक प्रभाव मिलेगा और आप भी हमारी तरह सीआरपीएफ एससीएम की टाइपिंग पास करेंगे और सीआरपी की टीम ज्वाइन करेंगे एससीएम की। दोस्तों, सबसे पहले हम बातें करेंगे रिक्वायरमेंट के बारे में। सीआरपी की रिक्वायरमेंट क्या है? रिक्वायरमेंट में पहला आता है स्पीड, दूसरा है
एक्यूरेसी, एक्यूरेसी यानी कि शुद्धता, और तीसरा है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड होगा। यहां से स्पीड के बारे में बातें करेंगे। सीआरपी के लिए स्पीड क्या चाहिए हमें, इसमें स्पीड में चाहिए हमें सबसे पहले स्पीड है आपकी फॉर इंग्लिश 35 वर्ड्स मिनिमम पर मिनट, यह है मिनिमम 35 वर्ड्स पर मिनट और 10,500 kdph, kdph यानी कि के डिप्रेस्ड पर हावर। ये दोनों चीज एक ही है, 35 वर्ड्स पर मिनट, एक मिनट में 35 वर्ड होना चाहिए, या 10,500 kdph यानी कि एक घंटे में 10,500 की को हमें दबाना है, के डिप्रेस करना है। ये फॉर इंग्लिश हो गया। दूसरा है फॉर हिंदी। फॉर हिंदी है 30 वर्ड्स पर मिनट, ये भी मिनिमम है, और 9,000 kdph, वही है 9,000 kdph, 9,000 के डिप्रेस पर हावर। एक घंटे में आपको 9,000 के डिप्रेस करना है, या तो 35 वर्ड्स पर मिनट, या तो एक मिनट में 35 वर्ड्स आपको टाइप करना है। इसमें मैं वर्ड्स की परिभाषा बताता रहा हूँ कि इसमें वर्ड माना जाएगा 5 के डिप्रेस करेंगे तो उसका एक वर्ड माना जाएगा, एवरेज निकाला जाता है। इसमें 35 वर्ड्स हो गया तो वर्ड्स तो 2 लेटर के भी समूह को वर्ड्स बोलते हैं, और 5 लेटर 10 लेटर के भी सार्थक समूह को शब्द बोलते हैं। तो इसमें एक एवरेज निकाला गया है कि एवरेज 5 अक्षर का समूह होना चाहिए, जिसमें 5 के हमें डिप्रेस करना पड़े, उसका हम एक वर्ड मानेंगे। अब दूसरे यहां पे आ गया आपका एक्यूरेसी। एक्यूरेसी है आपकी 95%, 95% एक्यूरेसी है, और 5% मिस्टेक राइटर। मतलब शुद्धता आपकी 55% होनी चाहिए, और 5% गलती आपकी माफ है। 5%, परसेंट का मतलब आप जितना भी वर्ड टाइप करेंगे 10 मिनट में उसका 5%, ये नहीं 5 वर्ड, 5%। जैसे मान लीजिए आपकी स्पीड 35 वर्ड्स पर मिनट है जो कि मिनिमम है, तो 35 में कितनी गलती माफ होगी, 35 का 5% निकालेंगे तो 17.5 है, यानी कि मिनिमम 18। अगर 35 की स्पीड है तो आपकी 18 गलती माफ होगी 10 मिनट में, नहीं कि 17-18 गलती ही माफ होगी, भले ही आपकी स्पीड 50 हो, 60 हो, 70 हो, 40 हो, ऐसा कुछ नहीं है। 5% गलती माफ है जितना आपकी स्पीड है, 10 मिनट में आप जितना वर्ड टाइप करते हैं उसका 5% माफ है। ये पॉइंट क्लियर रहना चाहिए, और मिनिमम 95% एक्यूरेसी होना ही होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। 95% से अगर 1% नीचे एक्यूरेसी आई तो आप डिस्क्वालीफाई कर देंगे। यहाँ पे तीसरा है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड वही है सीआरपी का 10 मिनट। इसमें यह कहा जाता है कि आपकी स्पीड मान लीजिए 70 है, लेकिन आप एक ही मिनट टाइपिंग कर पाए, उससे क्या फायदा। इसमें एक एवरेज निकाला गया है कि आपको 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा, और आपकी जो सही स्पीड है उसका इससे आकलन किया जा सकता है। हाँ दोस्तों, तो हम इसके बारे में सीआरपी की रिक्वायरमेंट के बारे में जान गए। अब सबसे हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हम टाइपिंग पास कैसे करें। रिक्वायरमेंट में इसलिए बता दिया कि वो तो सबको पता ही रहता है, फिर भी वीडियो शुरू करने के पहले एक बार मोटी मोटा बता दिया क्या होता है नहीं होता है। और हमारा यहाँ से टॉपिक शुरू होता है टाइपिंग पास कैसे करें, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो भी मात्र 2 महीने में। टाइम बाउंड भी है क्योंकि हमारे पास समय भी नहीं है। तो आइए हम बताते हैं, इसमें भी हमारा 3 स्टेप रहेगा। टाइपिंग पास करने के लिए सबसे पहला हमारा स्टेप रहेगा यहाँ पे बेसिक। दूसरा रहेगा
एडवांस। तीसरा रहेगा परफेक्शन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है परफेक्शन। क्योंकि अगर आपकी स्पीड भी सही है और एक्यूरेसी भी सही है लेकिन परफेक्शन नहीं है तो एट ए टाइम जब आप टाइपिंग करेंगे तो उसमें डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। तो मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा कि परफेक्शन क्या चीज़ होता है, जो कि मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। सबसे पहले बेसिक जान लेते हैं। बेसिक में हमें देना है शुरुआती 1 मंथ। वन मंथ में बेसिक में लेना है। इस 1 महीने में क्या करना है, इस 1 महीने में हमें बस टाइपिंग स्पीड बढ़ाना है अपनी। इस 1 महीने में टाइपिंग स्पीड हमें बढ़ाना है। जितना स्पीड मैक्सिमम स्पीड ले सकते हैं उसमें हमें बैक स्पेस ध्यान नहीं लेना है। सबसे बड़ी चीज ये सीआरपी में बैक स्पेस लॉक रहता है। हमने आपको वीडियो के शुरू में बताना भूल गया शायद, लेकिन बैक स्पेस लॉक रहता है। अगर आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा है और बीच बीच में आपको पता है कि मैंने ये वर्ड गलत टाइप कर दिया है और इसको मैं एरर करके या एडिट करके सही करूँ तो आप नहीं कर सकते हैं। आप एक बार टाइप कर दिए तो कर दिए, बैक स्पेस लॉक रहता है, आपको सुधारने का कोई मौका नहीं दिया जाएगा। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है बैक स्पेस वाला। बाकी हमने पैरामिलिट्री फोर्स की टाइपिंग में बैक स्पेस लॉक नहीं रहता है, उनकी स्पीड भी कम रहता है, 80% एक्यूरेसी रहती है, 90% एक्यूरेसी रहती है और बैक स्पेस भी लॉक नहीं रहता है। स्पीड तो मान लीजिए 35 ही रहती है सबकी। तो सीआरपी की टाइपिंग इसलिए थोड़ी हार्ड हो जाती है और इस चीज़ को हमें अपने ध्यान में हमेशा रखना पड़ेगा। 1 महीने में हमें टाइपिंग स्पीड बढ़ाना है। शुरुआती के 1 महीने में हम सिर्फ अपनी टाइपिंग की स्पीड पे ध्यान देंगे, वो भी हमें पता रहेगा कि यहाँ पे गलती हो रही है, फिर भी हम बैक स्पेस का यूज नहीं करेंगे क्योंकि बैक स्पेस हमें वहाँ लॉक रहता है। तो सिर्फ और सिर्फ अपनी स्पीड बढ़ाएंगे। स्पीड में क्या बढ़ाएंगे, जो अपना फर्स्ट सेकेंड थर्ड रो है इन तीनों रो पे काम करेंगे। बाकी जो सबसे ऊपर नंबर रो रहती है हमें नंबर रो पे उतना ध्यान नहीं देना है क्योंकि नंबर बहुत कम आता है। बीच बीच में 2 3 आ गया नंबर तो उसको तो हम साइड वाले ऊपर वाले से आराम से भी कर सकते हैं। उसको हमें प्रैक्टिस में नहीं लाना है क्योंकि उसको प्रैक्टिस में लाने से हमें टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। 2 महीने का हमने टाइम दिया, हमें 2 महीने के टारगेट में ही टाइपिंग निकालना है, तो हम तो केवल 3 रो पे ही काम करेंगे और 3 रो को ही प्रैक्टिस में लाएंगे, जो कि यही तीनों रो इंपॉर्टेंट हैं। बाकी नंबर रो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बीच बीच में अगर कहीं नंबर आ जाता है 1 या 2 तो उसको हम आराम से भी ऊपर देख के भी नंबर टाइप कर सकते हैं। तो उस नंबर रो के चक्कर में हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, ये बात हमें ध्यान में रखना है। हमें बस फर्स्ट सेकेंड थर्ड इन 3 रो जो लेटर वाला रो है इस पे ही काम करना है और इसी पे स्पीड अपनी बढ़ानी है। स्पीड यहाँ पे हो गया। स्पीड में जो मैटर आता है, मैटर आप कोई भी उठा सकते हैं। ये मैटर आप अपनी इंटर की जो इंग्लिश की बुक है उस पर भी वो भी अपना लेके टाइप कर सकते हैं। इंग्लिश न्यूज़पेपर आता है, कोई भी अपना न्यूज़पेपर लीजिए, कॉमिक लीजिए, लेके अपना टॉपिक शुरू कर दीजिए टाइपिंग करना। ये चीज़ हमें ध्यान रखना है कि हमें बस 10 मिनट टाइपिंग करना है, 10 या 11 मिनट, 11 मिनट का एवरेज लेके चलिए। आप जब भी टाइपिंग करिए नहीं कि एक बार बैठे तो 1 घंटा टाइपिंग करते रहे, ऐसा हमें नहीं करना है। हमें 10 मिनट 11 मिनट का एवरेज लेके चलिए। हमें मात्र 11 मिनट टाइपिंग करना है ब्रेक करके। कोई एक बड़ी सी कहानी भी उठाए तो हमें अपना टाइमर लगाना है मोबाइल में या तो कंप्यूटर में अपना टाइमर ऑन करना है और उस पर देखना है 11 मिनट हो गया, बस 11 मिनट टाइपिंग करके उसमें अपनी देखने की स्पीड कितनी है। इस 1 महीने में हमें अपनी स्पीड कम से कम 50 वर्ड्स पर मिनट बढ़ाना है और ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है क्योंकि अगर मिनिमम 35 है तो हम मिनिमम 35 ही लेके नहीं चलेंगे, हम 50 लेके चलेंगे और 1 महीने में 50 बन जाएगी। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। तो इस 1 महीने के अंदर बिना बैक स्पेस का यूज किए हुए हमें अपनी टाइपिंग स्पीड 50 वर्ड्स पर मिनट लाना ही लाना है, किसी भी कीमत पे, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। तो 50 वर्ड्स पर मिनट कैसे लाएं स्पीड, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप कोई कोचिंग संस्थान में जाते हैं टाइपिंग के लिए तो मेरा यही रहेगा आप लोगों से आग्रह की कोशिश करें कि आप अपने घर पे अगर कंप्यूटर लैपटॉप वगैरह है तो उससे ही टाइपिंग करें, क्योंकि घर पे हमें अपने अनुसार टाइम मिलता है, जब चाहे जितना मर्जी हो अपना टाइपिंग कर सकते हैं। 10-10 मिनट 20-20 10-10 मिनट का हमें टाइपिंग करना है। एक बार हम बैठे 1 घंटा टाइपिंग किए, फिर उठ गए, अपना गए घूम फिर के आए, अपना कुछ खा पी लिए, कुछ गपशप बातें कर लिए आधा घंटा, फिर आए 1 घंटा बैठे, 10-10 मिनट ब्रेक करके 5 बार 6 बार टाइप किए, फिर गए अपना कुछ खा पी लिए, दैनिक जो दिन चल रहा है अपना है वो कर लिए, किसी से बातें कर लिए, कुछ अपडेट हो लिए, न्यूज़ देख के टाइपिंग के बारे में ही कुछ अपडेट हो लिए, अपना एग्जाम के बारे में देख लिए कि हमारा कब टाइपिंग टेस्ट होने वाला है अपने दोस्तों से बात कर लिए। यही सब चीज़ें हमें करना है। बीच बीच में मनोरंजन टाइप हमें छोड़ देना है, आधा घंटा 1 घंटा गैप लेना है,
लेकिन ये चीज़ हमें मान के चलना है कि एक दिन में कम से कम 6 घंटा में टाइप करना है। 6 घंटा। अगर हमें एक महीने में स्पीड 50 वर्ड्स पर मिनट लाना है तो, और मात्र 2 महीने में, अब तो रिटन एग्जाम का रिजल्ट निकलने वाला है और आपको ज़्यादा टाइम मिलेगा नहीं, बहुत ज़्यादा मिलेगा तो 1 महीने मिलेगा, 1 महीने से टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो हमें 1 महीने के टारगेट में अपनी टाइपिंग क्वालिफाई करना है और हमें HCM बनना है। तो अगर बनना है तो हमें 1 महीने टाइपिंग पे ही ध्यान देना पड़ेगा, दिन रात स्पीड बढ़ाने में। ध्यान तो 2 महीने हमें टाइपिंग करना है, लेकिन बेसिक जो है अपना 1 महीना स्पीड बढ़ाने में, उसमें हमें देना है कम से कम एक दिन में 6 घंटे 7 घंटे ब्रेक कर करके। ये नहीं एक ही बार नहीं कि आप सुबह 9 बजे बैठे और शाम को 4 बजे उठे, 7 घंटा हो गया बस काम खत्म, ऐसे नहीं। आपकी क्या उंगली होती है ना, तो बेसिक स्टेज में क्या होता है कि हमारी उंगली दर्द करने लगती है, अभ्यास नहीं होता है। और CRP SCM बनने जा रहे हैं तो हमें उंगली का ही काम है। बोलते हैं ना बाबू की लिखावट ही है, जो लिख दे। तो लिखावट है तो पेन से तो हमें लिखना नहीं है, तो नहीं लिखना है तो उंगली हमें मजबूत करना है, क्योंकि हमें टाइप करना है। ये होगा कि बाबू जो टाइप कर दे, हमें अपने आप पे गर्व होना चाहिए, अपनी लिखावट पे, अपनी टाइपिंग पे। तो स्पीड है ये बढ़ जाएगी ये। हाँ, सबसे बड़ी चीज़ है कि कोई बड़ी बात नहीं है। मैं बनाया हूँ 1 महीने में बनाया हूँ स्पीड 50 वर्ड्स पर मिनट, आपकी भी बन जाएगी। कोशिश करिएगा, देखिएगा, आपको 10 दिन में एक्सपीरियंस मिलना शुरू हो जाएगा। एक बार आप 25 वर्ड्स, हाँ 25 वर्ड्स तक आपको दिक्कत होगी, 25 वर्ड्स पर मिनट, 30 वर्ड्स पर मिनट तक जाने में आपको बहुत कष्ट होगा। कष्ट होगा का मतलब उतना, क्योंकि हमें बेसिक सीखना होता है ना, उंगली का भी शुरुआती में अभ्यास करना है, बेसिक भी सीखना है। तो उसके लिए शुरुआती 30 वर्ड्स पर मिनट जाने में हमें बहुत मेहनत लगेगा, टाइम भी लगेगा। हमें लगता है कि आपको 20 से 22 दिन कम से कम लग जाएगा 30 वर्ड तक पहुंचने में। लेकिन 30 वर्ड पहुंच गए अगर 22 दिन में, तो अगले 8 दिन में आप 50 पहुंच जाएंगे। एक बार आप बेसिक सीख लिए और 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड में पहुंच लिए, तो 30 से 50 जाने में आपको मुश्किल से 8 से 10 दिन लगता है। इस चीज को हमें ध्यान रखना है। 1 महीने में हमें 50 वर्ड्स पर मिनट किसी भी स्थिति में लाना ही लाना है, और वो आप ला के रहोगे। बस मेरे बताए हुए उपाय को आप फॉलो। ये हमारा टाइपिंग स्पीड हो गया। बेसिक में 1 मंथ हमें टाइपिंग स्पीड बढ़ाना है, जिसमें एक बात और मैं दोबारा रिवाइज कर दे रहा हूँ कि हमें बैक स्पेस ध्यान नहीं देना है, अपनी गलती पे भी ध्यान नहीं देना है। हम टाइपिंग उठाएंगे मैटर, टाइप करना 10 मिनट शुरू, जो भी गलती हुई उस पर हमें ध्यान नहीं देना है, और ना ही रुक के देखना है कि हमारी कुछ गलती हुई है या नहीं हुई है। बस अपने उंगली को यूज में लाना है, कितना मैक्सिमम स्पीड तक हमारी उंगली जा सकती है, कितना मैक्सिमम स्पीड तक हमारी उंगली काम कर सकती है। इस 1 महीने में हमें इतना प्रैक्टिस करना है कि 50 वर्ड्स पर मिनट हमारी स्पीड आ जाए, और आ जाएगी। दूसरा है एडवांस, जो कि एडवांस होगा 15 दिन का। ये एडवांस 15 डेज का होगा। शुरुआती 1 महीने हम अपनी बेसिक सीखेंगे, बेसिक में हम केवल अपने स्पीड पे ध्यान देंगे। दूसरा 1 महीने 15 दिन होगा हमारा एडवांस। इस एडवांस में क्या करना है, हमें अपने एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। ये 15 दिन एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। ये बेसिक था 1 महीने, इसमें हमारा था स्पीड। हाँ, स्पीड में नीचे लिखा हूं, टाइपिंग स्पीड है। ये हमारा एक्यूरेसी यानी कि शुद्धता। हमारी स्पीड शुरुआती 1 महीने में 50 वर्ड्स पर मिनट की पहुंच गई है। ठीक, कोई बात नहीं, बहुत बधाई हो। इसके बाद हमें अगला 15 दिन में अपनी एक्यूरेसी पे ध्यान देना है कि जो हम 50 वर्ड्स पर मिनट टाइप कर रहे हैं, इसमें से हम कितना सही टाइप कर रहे हैं। कोई बात नहीं, ये भी हो जाएगा। हाँ, हमें ध्यान देना है कि बैक स्पेस को हमें यूज में लाना ही लाना नहीं है, और खुद की संतुष्टि के लिए खुद से झूठ भी नहीं बोलना है। बीच बीच में हम बैक स्पेस का यूज करके अपने गलत वर्ड को सही कर लिए, और अपने संतुष्टि के लिए लास्ट में चेक कर रहे हैं तो हमारा बहुत सारा वर्ड एक्यूरेसी हमारी 98 तक आ जा रही है। तो हाँ यार, हमारी एक्यूरेसी 98 है, लेकिन हमें तो खुद पता है ना कि हमने बीच में बैक स्पेस यूज किया था। खुद से धोखा नहीं करना है, बैक स्पेस को टच करना नहीं है टाइपिंग, ये बात आप ध्यान में रखिए। एक्यूरेसी 50 वर्ड्स पर मिनट की 1 महीने में स्पीड आ गई, और अगला 15 दिन हमें एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। एक्यूरेसी पे ध्यान देंगे, उस 50 वर्ड में हम देखेंगे हमारा कितना वर्ड सही हो रहा है। ठीक है, अगर हमें लग रहा है कि हमारी 50 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड आ गई, लेकिन एक्यूरेसी के लिए हमें स्पीड बहुत ज़्यादा है, हमारी उंगली उतना तेज सही काम नहीं कर रही, तो कोई बात नहीं। अब वहाँ से हम एक्यूरेसी पे ध्यान देंगे, एक एक वर्ड अपनी उंगली को ध्यान देंगे, रखेंगे। ए पे पहुँच रही है, डी पे पहुँच रही है, एस पे पहुँच रही है, एच पे पहुँच रही है, उसको शुद्धता को ध्यान में रखते हुए हम नेक्स्ट 15 दिन टाइपिंग करेंगे। स्पीड हमारा वहाँ खत्म हो गया स्पीड के मायने, क्योंकि हमारी स्पीड जितना पहुँचनी थी, हमारी उंगली की स्पीड उतना पहुँच चुकी है, और मैं वहाँ उंगली की स्पीड नहीं पहुँचाना है।
ऑटोमेटिक वो उंगली उसी स्पीड में काम करेगी। अगर आप इस एक्यूरेसी को ध्यान में रखेंगे तो हाँ, हो सकता है कि आपकी 50 वर्ड्स पर मिनट की वहाँ पे स्पीड हो, एक्यूरेसी को माइंड में रखते हुए आपकी 45 आ जाए, 42 आ जाए। इसीलिए मैं बोल रहा था कि पहले 1 महीने स्पीड बढ़ाना है, दूसरे 15 दिन हमें एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। सिर्फ एक्यूरेसी लाना है 95%। तो हमें घबराना नहीं है। अगर हमारी स्पीड 50 वर्ड पर मिनट पहुंच गई है 1 महीने में, और 1 महीने के नेक्स्ट अगले दिन हमने एक्यूरेसी पे ध्यान देना शुरू किए और देखे कि हमारी गलतियां, यार एक्यूरेसी तो 50% ही है, अब क्या करें? कोई बात नहीं, शुरुआती में होता है, क्योंकि हम तो स्पीड पे ध्यान दिए थे, तो एक्यूरेसी कहाँ से आएगी? एक्यूरेसी पे ध्यान देना तो हम अब शुरू किए हैं। तो नेक्स्ट 15 दिन हमें एक्यूरेसी पे ध्यान देना है, और एक्यूरेसी पे ध्यान देने में हमें थोड़ा मोड़ा अगर लग रहा है कि हमें स्पीड कुछ अपनी कम करनी है तो कम कर देना है एक्यूरेसी को ध्यान में रखते हुए। अगर 45 की स्पीड आ जा रही है, 42 की भी आ जा रही है, 40 की भी आ जा रही है, तो हमें उससे संतुष्ट होना है। क्योंकि अगर 50 वर्ड्स पर मिनट की आपकी स्पीड पहुंच गई है और एक्यूरेसी पे जब आप ध्यान देना शुरू किए तो आपकी स्पीड 40 आ गई, उस पर भी घबराना नहीं है। शुरुआती 15 दिन में, शुरुआती आपका 5 से 6 दिन हो सकता है स्पीड 40 वर्ड्स पर मिनट आ जाए, लेकिन आपकी एक्यूरेसी भी 95% एबव होनी चाहिए। हमें ध्यान में रखना है कि एक्यूरेसी हमारी 98% ही होनी चाहिए, 95 नहीं देखना है। 98 रहेगा तब जाके एग्जाम में 95 आएगा। 98, 99 हमें एक्यूरेसी, 100% एक्यूरेसी अपने माइंड में सेट करना है कि हमारा हर वर्ड या हर मैटर में 100% एक्यूरेसी हो। अगर आप उसको माइंड सेट करेंगे 100%, तो आपका 98 वहां तक आ जाएगा। तो एक्यूरेसी पे हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। और 1 महीने में स्पीड, दूसरे 15 दिन एक्यूरेसी, दूसरे 15 दिन में एक्यूरेसी। अगर आप देख रहे हैं कि शुरुआती 5-6 दिन एक्यूरेसी के चक्कर में हमारी स्पीड 40 वर्ड आ गई, कोई घबराने की बात नहीं है। उसी 15 दिन में एक्यूरेसी अगर आपकी 40 आ गई है स्पीड, एक्यूरेसी को ध्यान में देते हुए, तो नेक्स्ट 5 या 6 दिन में आपकी स्पीड फिर 40 से 50 पहुंच जाएगी। बस एक बार हमें सेट कर लेना है अपने आप को, खुद को। और ये हम अलग अलग स्टेज में इसीलिए बता रहे हैं कि हम अपने आप को कैसे सेट करें। एक बार हम अपने आप को स्पीड में सेट किए, दूसरे बार हम अपने आप को एक्यूरेसी में सेट करेंगे। ठीक, एक बार मैं रिवाइज कर दे रहा हूँ कि बैक स्पेस लॉक रहता है, हमें बैक स्पेस का सहारा नहीं लेना है। स्पीड में भी बैक स्पेस की बटन हमें भूल जाना है, स्पीड और एक्यूरेसी दोनों में। और दोबारा मैं ये भी चीज़ रिवाइज करना चाहता हूँ कि हमें जो कीबोर्ड की नंबर रो है, नंबर रो पे ध्यान नहीं देना है, क्योंकि उसके चक्कर में हमारा टाइम बहुत खराब होगा और हमारे पास उतना टाइम नहीं है कि हम एक परफेक्ट टाइपिस्ट बन जाएं। परफेक्ट टाइपिस्ट बन जाएंगे, लेकिन हमें उतना टाइम चाहिए। तो हमें एग्जाम क्वालिफाई करना है। एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए हमें बस फर्स्ट, सेकंड, थर्ड लेटर रो पे ध्यान देना है। नंबर रो में बीच बीच में नंबर कभी मैटर में आता है, 1-2 नंबर, तो उसको हम आराम से रुक के भी नंबर देख के भी टाइप कर सकते हैं। उसके चक्कर में अपना लेटर रो है उसको हम नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि मेन मैटर टाइपिंग हमारा लेटर का ही होता है। और हमें इन 3 रो पे ही काम करना है, इन 3 रो पे ही स्पीड एक्यूरेसी बनाना है। नंबर अगर 1-2 आ रहा है तो हमें नंबर देख के टाइप कर लेंगे, हल्का सा रुक जाएंगे, 1 सेकंड की जगह 5 सेकंड में कहेंगे, नंबर को देख के टाइप कर, ऊपर है तो साइड में भी टाइप कर लेंगे। ये हो गया आपका एडवांस लेवल में एक्यूरेसी। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे परफेक्शन। ये आ गया परफेक्शन। यहां से हम इसको साइड में कर दे रहे हैं। परफेक्शन को मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, कोई नहीं, मैं इसको मिटा देता हूँ। हमारा तीसरा पॉइंट था परफेक्शन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। परफेक्शन, परफेक्शन इंपॉर्टेंट क्यों है? परफेक्शन इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि हमें सब कुछ पता है, ये होता है, ये होता है, ये होता है, लेकिन एग्जाम में जाने के बाद सब भूल जाता है। सबसे बड़ी चीज कि टाइम हमारे पास उतना नहीं है सोचने के लिए, हमें खुद को सेट करने के लिए टाइम नहीं है। तो हमें खुद को एक एग्जाम के तौर पे घर पे ही सेट कर लेना है, क्योंकि 10 मिनट का गेम है, 10 मिनट में ही गेम ओवर। तो उस 10 मिनट को गेम क्वालिफाई करने के लिए हमें पहले ही अपने आप को उस 10 मिनट के लिए सेट करना है। एग्जाम में जाने से पहले 15 दिन, ये 15 दिन का गेम है परफेक्शन, 15 डेज। एग्जाम में जाने से 15 दिन पहले ही हम अपने आप को परफेक्ट कर लेंगे कि हम एग्जाम के लिए रेडी हैं, चैलेंज के लिए रेडी हैं, हम चैलेंज को स्वीकार करते हैं, फाइट करेंगे, लड़ेंगे और जीतेंगे। तो ये 15 दिन हमारा परफेक्शन में जाएगा। इसमें मेन पॉइंट क्या रहेगा? अगर हमारा कीबोर्ड बदल गया तो वहां पे क्या करेंगे?
सही बात है, हम तो दूसरे कीबोर्ड पे कर रहे थे, वहाँ पे कीबोर्ड कोई दूसरा दे दिया, हमारी उंगली नहीं सेट हो पाएगी। 10 मिनट 15 मिनट तक जब तक सेट होगी तब तक पता चला कि टाइम ओवर हो गया, एग्जाम खत्म। उसके लिए क्या करेंगे, हमारा टेबल नीचे हो गया यार, हम तो घर पे टाइप कर रहे थे कोचिंग में अपने, उसका टेबल की हाइट ये थी, यहाँ पे टेबल यार थोड़ा सा ऊपर हो गया यार, क्या करूँ मैं, तो डिस्क्वालीफाई हो गया। मेरा टेबल नीचे हो गया यार, मेरी उंगली इस लेवल पे सेट थी, इतनी हाइट पे मेरी उंगली सेट थी, मैं खुद को सेट किया था और टेबल नीचे हो गया, मैं सेट ही नहीं हो पाया, तब तक 10 मिनट ओवर हो गया। उसके लिए क्या करें, ये सब चीज़ें डायरेक्टली हमें परेशान करती हैं, डायरेक्टली इफेक्ट पे हैं, इस पे हमें ध्यान देना है और इसके अनुसार हमें खुद को सेट करना है। तीसरी बात आ जाएगी, अरे यार मैं क्या करूं, मैं तो टाइप कर रहा था, मेरे पीछे यार एक आदमी आके सीआरपी का कोई था, खड़ा होकर देखने लगा यार कि मैं किस स्पीड से टाइप कर रहा हूँ, वो मेरे पीछे खड़ा था और यार मैं तो परेशान हो गया, मैं घबरा गया, तब तक टाइम ओवर हो गया, मैं अपने आप को सेट नहीं कर पाया। बात भी सही है, सबके साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ था, इसीलिए मैं बता रहा हूँ, परफेक्शन पॉइंट मैं इसीलिए लाया हूँ क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे साझा कर रहा हूँ। हमें ये चीज़ इफेक्ट की थी लेकिन 5 सेकंड के लिए, क्योंकि मैं ऑलरेडी पहले से ये सब चीज़ें कर रखा था, अपने दोस्तों यारों सबके साथ मिल के बातें करते करते मैं फ्री स्टाइल में टाइप करना है, टाइप में टेंशन नहीं लेना है, कॉन्फिडेंस के साथ जाना है। मेरी स्पीड है 50 वर्ड्स पर मिनट स्पीड है, मैं 2 महीने में टाइप किया हूँ और निकाल के ही आऊँगा। कॉन्फिडेंस रखना है अपने अंदर और निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैं वैसा किया हूँ इसलिए मेरे अंदर इतना कॉन्फिडेंस है और मैं बता सकता हूँ सीधा साधा। तो ये परफेक्शन आ जाएगा 15 दिन। इस 15 दिन में हमें क्या करना है, इस 15 दिन में सबसे पहले हमें ये करना है कि कीबोर्ड होता है, कीबोर्ड की साइज में जो बटन होता है, बटन के स्पेस में थोड़ा बड़ा डिफरेंस होता है, किसी किसी में बैक स्पेस थोड़ा सा बड़ा होता है, किसी में छोटा होता है, किसी में जो सबसे नीचे स्पेस बार होता है वो किसी का काफ़ी बड़ा होता है, किसी का छोटा होता है। तो उसके चलते क्या होता है कि जो सभी की है उसकी डिस्टेंस में थोड़ा सा अंतर आ जाता है, जो बीच के गैपिंग है उसमें भी अंतर रहता है। तो हमारी जो उंगली है, उंगली कहीं दूसरे जगह पे जा रही है, सेट है हमारी है कि हमें अगर ए करना है तो ए पे हमारी उंगली यहाँ आएगी, डब्लू करना है तो डब्लू पे हमारी उंगली ऊपर जाएगी, लेकिन ऊपर जिस एंगल पे उंगली हमारी जिस कीबोर्ड पे सेट थी ऊपर तो जाएगी डब्लू के लिए, लेकिन कीबोर्ड अलग हो गया तो हमारी उस एंगल पे उंगली सेट नहीं है, उस एंगल पे हमारी उंगली सेट नहीं है, तो दबाना है डब्लू, दब गया पी, दब गया क्यू, दब गया ए बी सी, सब दब जाता है। तो उसके लिए हमें कीबोर्ड चेंज करना पड़ेगा। चेंज करने का मतलब ये है कि मार्केट में एक कीबोर्ड आता है जो स्पेसिफिक साइज है, स्पेसिफिक कीबोर्ड है, हालांकि कीबोर्ड में टाइपिंग में नया कीबोर्ड मिलता है जो स्पेसिफिक कीबोर्ड है, अच्छा कीबोर्ड मिलता है। मैं तो जो घर पर जिस कीबोर्ड से टाइप किया था, हालांकि कीबोर्ड वही था लेकिन नया था, एकदम स्मूथ था, एकदम स्मूथ। तो हमें कीबोर्ड के लिए क्या करना है, हमें मार्केट से 2 या 3 टाइप का कीबोर्ड लाना है। ये नहीं कि 3 कंपनी का, 3 टाइप, जो फिजिकली कीबोर्ड का लेआउट जो है, लेआउट में डिफरेंस हो। लेआउट, फिजिकली लेआउट मतलब कि जो कीबोर्ड की साइज है, बड़ा है, छोटा है, थोड़ा सा गैपिंग ज़्यादा है, गैपिंग कम है, इस टाइप का कम से कम 3 कीबोर्ड लाना है। इन तीनों कीबोर्ड पे अपने आप को सेट करना है इन 15 दिन में। इन 15 दिन में डेली हम 5-6 घंटे टाइपिंग करेंगे। 1 घंटा इस कीबोर्ड से कर लिए, एक मैटर इस कीबोर्ड से कर लिए, दूसरा मैटर इस कीबोर्ड से कर लिए, 10-10 मिनट का मैटर हम टाइप करेंगे, तीसरा मैटर इस कीबोर्ड से टाइप कर लिए। हमें तीनों कीबोर्ड को अपने प्रैक्टिस में लाना है और अपने आप को उस कीबोर्ड के अनुसार अपनी उंगली के एंगल को सेट करना है। एग्जाम में जो कीबोर्ड मिल जाएगा हम सबसे निपट लेंगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं आता। तो परफेक्शन में फर्स्ट पॉइंट है कीबोर्ड। हमें मार्केट से 150-200 का कीबोर्ड मिलता है, कोई बहुत बड़ा कॉस्टली भी नहीं है। तो मार्केट से हमें 3 टाइप का कीबोर्ड लाना है जिसका लेआउट में अंतर हो, और उस कीबोर्ड से इस 15 दिन में अपने आप को सेट करना है। वो तो सेट तो आदमी पहले दिन में ही हो जाएगा। 1 महीने 1.5 महीने में आप एक्यूरेसी और स्पीड ला देंगे तो कीबोर्ड में सेट करने में आदमी पहले दिन में ही सेट हो जाता है। लेकिन बशर्ते यही ना कि हमें टाइम लगता है, कीबोर्ड पे हमें टाइम लगता है, 10 मिनट 20 मिनट टाइप करके सेट हो जाते हैं। तो हमें तो एग्जाम में तो टाइम मिलता नहीं, एग्जाम में तो बस 10 मिनट का टाइम है, तो 10 मिनट हम अपने आप को कीबोर्ड पे ही सेट करने लग जाएंगे, तब तक तो एग्जाम का टाइम भी ओवर हो जाएगा, तो एग्जाम कहाँ से निकालेंगे। तो घर से हमें 3 कीबोर्ड पे अपने आप को सेट करके जाना है। मार्केट से 3 लेआउट का कीबोर्ड लाना है और अपने आप को उस पर सेट करना है। पहला कीबोर्ड हो गया, दूसरा है लेवल। लेवल का मतलब अपने फिजिकली कंडीशंस है। खुद का लेवल क्या होगा, लेवल मतलब हमारे बैठने का लेवल, हमारे पास जो टेबल रहेगा जिसपे कीबोर्ड रहेगा उसका लेवल
होता क्या है कि हम अपने आप को खुद को सेट किए हैं, हमारी चेयर और टेबल फिक्स है, किस साइड की चेयर है, किस साइड का टेबल है और किस साइड का मैं खुद हूँ। ये चीज़ तो हमारा फिक्स है, तीनों घर पे हम इसी चीज़ पे टाइपिंग कर रहे हैं। तो उसके अनुसार आदमी ढल जाता है, उसी में नहीं बोलते हैं मंत्र मुग्ध हो जाना, उसी चीज़ में एकदम ढल जाना, अपने आप को उसी के लिए लगता है सिर्फ हम उसी के लिए सेट कर लिए हैं, सिर्फ उसी टेबल पे, सिर्फ उसी चेयर पे, सिर्फ उसी कीबोर्ड पे अपने आप को सेट कर लिए हैं। उसके सिवाय अगर कोई दूसरा मिल गया तो डिस्टर्ब हो जाते हैं, सेट नहीं कर पाते हैं एक बार तुरंत। तो ये चीज़ हमें खुद के लेवल को सेटअप करना है। इसके लिए टेबल की हाइट भी ऊंची हो सकती है, अपनी चेयर की हाइट भी नीचे हो सकती है, चेयर थोड़ा दूर हो सकता है, चेयर एकदम पास हो सकती है। ये सब चीज़ हमारा डायरेक्टली इफेक्ट पड़ता है टाइपिंग पे, ये सब चीज़ ध्यान रखना है, क्योंकि ये पर्सनली एक्सपीरियंस में बता रहा हूँ और ये होता ही होता है टाइपिंग में, तो खासतौर से और होता है क्योंकि हमारे शरीर की फिजिकली वहाँ पे उंगली की एक्टिविटी काम कर रही है, इसलिए फिजिकली जो चीज़ें हैं उनकी स्थिति हमें डायरेक्टली इफेक्ट करती है, करती ही करती है, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। अपना लेवल सेट करने के लिए हम क्या करेंगे, बहुत सारे जगह पर हम टाइपिंग करेंगे। लैपटॉप है अपना और कीबोर्ड है, पहले तो अपनी जो चेयर है टाइपिंग की उसको हल्का सा कभी डाउन कर देंगे, उस पर कभी गद्दा लगा के थोड़ा सा ऊंचा कर दिए चेयर को, मतलब जिस लेवल पे हमें अपनी स्थिति बदलते रहेंगे, ऊपर नीचे, थोड़ा साइड चेयर करेंगे, थोड़ा इधर साइड में चेयर करेंगे, थोड़ा चेयर और टेबल एकदम नज़दीक मिला लेंगे, थोड़ा चेयर और टेबल थोड़ा सा दूर करके, मतलब हमें अपने आप को मूव करते रहना है। एक मैटर टाइप किए, जितने मैटर टाइप किए सब मैटर में अपने आप को अलग अलग स्थिति में रखना है। चेयर एक बार हाइट, चेयर लो, टेबल नज़दीक, टेबल दो, चेयर थोड़ा सा बगल में, चेयर थोड़ा सा लेफ्ट साइड, राइट साइड, हमें अपनी स्थिति चेंज करते रहना है। और अगर हमारा चेयर फिक्स है तो हमें अपने टेबल को बदल देना है। कभी हम अपने आराम से बैठ के अपने पैर पे रख के भी टाइप करना शुरू कर दिए कीबोर्ड को, कभी लैपटॉप को अपना दूर कहीं रख दिए और नई छोटी चेयर जो होती है बच्चों वाली उस पर भी बैठ के टाइप करना शुरू कर दिए, कभी अपना नीचे बैठ के जो नहीं होता बेड होता है, बेड पे कीबोर्ड रख के टाइप करना शुरू कर दिए। तो ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि हम टेबल चेयर को बार बार बदल नहीं सकते, उसकी ऊंचाई को कम ज़्यादा नहीं कर सकते, तो हमें बस अपने आप को सेट करना है। सेट करने के लिए बस हम अपने आप को, अपनी जो स्थिति है उसको बदलते रहना है। वो अपने कहीं भी बदल सकते हैं। जो घर में सीढ़ी होती है, पता चला कि सीढ़ी के ऊपर सिरे पर रख दिए लैपटॉप और कीबोर्ड उसके नीचे रख के उसके नीचे बैठ के टाइप करना शुरू कर दिए। मतलब अपने आप को अलग अलग स्थिति में डाल के सेट करना है। वो अपने आप, वो आपको खुद पता होना चाहिए कि हम कैसे अपने आप को सेट करें, हमारे घर में क्या स्थिति मौजूद है, क्या क्या सामान मौजूद है, और हम अपने आप को अलग अलग कंडीशन में कैसे डालें और उस कंडीशन में हम अपने आप को सेट कैसे करें। हाँ, लेकिन ये चीज़ करना है। मैं अपना बता दे रहा हूँ, मेरे घर को क्या था, चेयर था, टेबल था, तो मैं तो अपना कभी कीबोर्ड जो है बेड होता है, चौकी बेड होता है, उस पर रख के टाइप करना शुरू कर दिया, कभी कीबोर्ड अपने पैर पर रख के टाइप करना शुरू कर दिया, कभी जो बड़ा वाला बक्सा होता है उस पर अपना कीबोर्ड रख के टाइप करना शुरू कर दिया। इससे क्या होता है कि हमारी जो फिजिकली कंडीशन होता है वो बदलता रहता है और हमें वो चीज़ बदलना पड़ेगा, क्योंकि हम एक चीज़ पे अपने आप को सेट करके जाएंगे और एग्जाम में हमारा पता चला कि वो चीज़ नहीं हमें मिली तो हमें डायरेक्टली इफेक्ट करता है। हम डिसक्वालीफाई नहीं बोलेंगे कि हो सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें हमें डायरेक्टली इफेक्ट करती हैं और हमारे लिए थोड़ा सा नकारात्मक प्रभाव डालती हैं। तो इस चीज़ को सही करने के लिए हमें अपने आप को पहले से ही तैयार करके जाना है। कोई भी लेवल मिले, कोई भी टेबल चेयर मिले, हम अपने आप को परफेक्ट है सब में निकालेंगे। ये हो गया लेवल। हाँ, दूसरा चीज लेवल था। तीसरा चीज हमारा क्या है? तीसरा चीज है क्राउड। क्राउड मतलब भीड़ भाड़। हम तो घर पे टाइप कर रहे थे, अपना रूम पे टाइप कर रहे हैं, भाई रूम पे तो मैं अकेले हूँ, अपने अनुसार टाइप कर रहा हूँ। पता चलता है कि वहाँ जब हम सेंटर में जाते हैं तो 200 लड़के, 100 लड़के, 50 लड़के एक साथ टाइपिंग में बैठते हैं, वो भी आपके एकदम नज़दीक। और जब टाइपिंग शुरू होता है 10 मिनट के लिए तो लगता है कि नहीं, डीजे बजता है जो गाँव में, धूम धड़ाम उस तरह से आवाज़ आना शुरू होती है उस 10 मिनट में। तो वो जो हमें चीज़ें डायरेक्टली इफेक्ट करती हैं, हम अपने आप को भीड़ में नहीं भाग पाते हैं, घबरा जाते हैं, यार इतना तेज आवाज़ आ रहा है, मतलब सभी लोगों की स्पीड बहुत ज़्यादा है, यार मैं कभी शुरू ही नहीं किया। तो अपने आप को वो सब चीज़ में नहीं ध्यान देना है, अपने आप को अपने अनुसार ही चलना है। 10 मिनट मिला है, हो सकता है शुरुआती हम 30 सेकंड अपने आप को सेट करने में ही लगे हैं, बाकी लोग टाइपिंग करना शुरू कर दिए, कोई बात नहीं, वो करना शुरू कर दिए, हमें तो अपने पे ध्यान देना है ना, हम अपने आप को खुद कैसे सेट कर पा रहे हैं, हमें उस चीज़ को ध्यान देना है। तो क्राउड से निपटने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? क्राउड से निपटने के लिए सबसे आसान तरीका ये है कि जब भी आप टाइपिंग करें, जो लास्ट 15 दिन है उसमें अपने पास अपने यार दोस्त को बैठा लें, अपने मम्मी पापा को बैठा लें, अपने भाई बहन को बैठा लें, क्योंकि हम अकेले में अगर कोई चीज़ करते हैं तो अंदर से कॉन्फिडेंस रहता है, हम हताश नहीं होते और अपने अनुसार करते हैं, सबसे बड़ी चीज़।
कॉन्फिडेंस के साथ अपने अनुसार करते हैं, इसलिए हम बहुत बेहतरीन करते हैं अपना। लेकिन जब 2-4 लोग आ जाते हैं पास में तो हम घबराने लगते हैं यार कि लोग देख रहे हैं, कहीं गलत ना हो जाए। कहीं गलत ना हो जाए के चक्कर में ही गलत होता है, क्योंकि हम अपने को भूल जाते हैं। हम तो उनको देखते हैं, यार वो क्या बोलेंगे, यार वो तो देख रहे हैं, गलती हो जाएगी तो क्या कहेंगे, उनके चक्कर में हम गलती कर बैठते हैं। तो इस चीज को अपने जो इस डर को अपने अंदर से बाहर निकालने के लिए निकाल कर फेंक दो। ऐसा डर कुछ नहीं है, हम जो हैं हम ही सही हैं। और इस सही को एग्जाम हॉल में अपने आप को सही साबित करने के लिए हमें खुद से प्रिपेयर होना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ डायरेक्टली आपको डिस्टर्ब करेगी। आप एग्जाम हॉल में जाएंगे, टाइपिंग में बैठेंगे, अगर पीछे कोई कर्मचारी होगा जिसकी ड्यूटी लगी होगी चेक करना ही, वाकई आपके पीछे 5 सेकेंड के लिए भी खड़ा हो जाएगा, तो जब तक वो खड़ा रहेगा तब तक आप अपने आप को डिस्टर्ब समझेंगे, कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे। उस चीज़ से ढलने के लिए हम क्या करेंगे, क्राउड से निपटने के लिए हम टाइपिंग करते समय घर में ही टाइप करेंगे ना। जो लास्ट 15 दिन है, मम्मी को बैठा लिए, अपने पापा को बैठा लिए, अपने भैया को बैठा लिए, जो लोग जानते हो पढ़े लिखे हो, अपने 4 यार दोस्त को बैठा लिया, चल आ जाए टाइपिंग करता हूँ, तुम्हें बताता हूँ, बस उन्होंने पास में बैठा लेना है 4-5 लोगों को। इसमें क्या होता है कि हम अपने आप को क्राउड में सेटअप कर लेते हैं कि अगर 10 लोग 20 लोग उस आवाज़ में, वो तो कम्पिटिटिव लेवल है, वहाँ पे कंपटीशन है। आपकी कीबोर्ड हो सकता है अगला आदमी गलत ही टाइप कर रहा है, लेकिन इतना फास्ट कीबोर्ड पे मारता है कि ताड़ ताड़ आवाज़ इतना तेज आती है कि लगता है यार ये तो बहुत तेज स्पीड कर रहा है, और उसको देखने के चक्कर में हम घबरा जाते हैं, हम अपने आप को सेट नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ में मुझे खुद पे ध्यान देना है, मैं क्या हूँ, मेरी स्पीड क्या है, अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाना है। और भीड़ में अपने आप को सेटअप करने के लिए घर पे ये चीज़ हमें प्रिपेयर खुद को करना ही करना है। अंतिम 15 दिन हमें अपने पास 2-4-10 लोगों के बीच में बैठ के टाइप करना है, 2-4-10 लोगों को अपने पास बैठा लेना है, उनके साथ टाइप करना है, तभी जाके हम अपने आप को, इसीलिए बोला ना कि परफेक्शन बहुत बड़ी टॉपिक है। इन सब में जो टाइपिंग के बारे में बताऊं कि सीआरपी की टाइपिंग कैसे पास करें, सबसे मेन पॉइंट है परफेक्शन। परफेक्शन है जो हमें डायरेक्टली इफेक्ट करता है एग्जाम हॉल में, और यही तय करता है कि हम पास होंगे या फेल। हम घर पे अकेले टाइपिंग कर रहे हैं, हमारी स्पीड 60 वर्ड पर मिनट है, हमारी एक्यूरेसी 98%, लेकिन फिर भी हमें कुछ चीज़ें ऐसी है कि जो एग्जाम हॉल में हमें डिस्टर्ब कर देती हैं, और हम अपने आप को सेटअप नहीं कर पाते हैं, और उस 10 मिनट में सेट नहीं करने की वजह से हमारे पूरे साल की मेहनत डांट चली जाती है और हम डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो हमें उस चीज़ के लिए पहले से ही परफेक्ट होना है, और परफेक्ट होने के लिए ज़्यादा नहीं, बस ये 3 चीज़ करना है। कीबोर्ड चेंज कर देना है, 2-3 टाइप का कीबोर्ड लाना है, अपने बैठने की जो स्थिति है, लेवल है, लेवल को चेंज करना है, कीबोर्ड का लेवल, खुद का लेवल। और तीसरा है थोड़ा सा 2-4-10 लोगों के बीच में, अपने दोस्तों के बीच में गप्पे भी करते हैं, अपना टाइपिंग भी कर देते हैं, अपने आप को सेट कर लेंगे, दोस्त भी देख लेंगे, थोड़ा मोड़ा सीख लेंगे यार कैसे है क्या है नहीं है, जिनको कुछ भी नहीं पता, और मैं भी उनके बीच में सेटअप हो जाऊंगा, अपने आप को क्राउड में सेटअप करूंगा। यही 3 पॉइंट है, परफेक्शन है। लास्ट में आपको बता देता हूँ कि मैटर के बारे में। मैटर सीआरपी का कोई हार्ड नहीं होता है, किसी का भी मैटर क्या है, जो हमारे आसपास चीज़ें हैं, जो कहानियाँ हैं, न्यूज है, वही मैटर आएगा टाइप करने के लिए। जो चीज़ें हमारे यूज में है, यूज में आपके बुक है, जो इंग्लिश की बुक पढ़ते हैं, अपना 10वीं 12वीं की बुक उठा के अपना टाइप कर सकते हैं। कोई इंग्लिश का न्यूज़पेपर एक दिन खरीद लिए, 5 रुपये का 10 रुपये का मिलता है, 10 रुपये का न्यूज़पेपर खरीद के ला दिए, उसको 20 दिन तक टाइप करते रहे। ये नहीं कि आप अलग अलग स्टोरी टाइप करें, कोई जरूरी भी नहीं है, हाँ अलग अलग स्टोरी टाइप करना है, लेकिन ये नहीं कि एक स्टोरी को हम सिर्फ एक ही बार टाइप करेंगे। एक स्टोरी में जब तक हम परफेक्शन नहीं आ जाता है, एक्यूरेसी नहीं आ जाती है, टाइपिंग स्पीड नहीं आती है, तब तक हम एक्यूरेसी को बार बार टाइप करेंगे, मतलब बदलते रहेंगे, अल्टरनेट करेंगे। आज फर्स्ट चैप्टर किया, कल सेकेंड किया, अगले दिन थर्ड किया, 4th 5 10, ऐसे करते करते फिर फर्स्ट से 10 तक, फिर फर्स्ट से 10 तक, ऐसे हम घूमते रहेंगे। कोई जरूरी नहीं कि बार बार हम अपने आप को चेंज करें। हाँ जब तक लगेगा कि यार ये मैटर में बहुत टाइप कर लिया, हमारी स्पीड बहुत ज़्यादा इसमें है, मैटर चेंज कर देना है। जिस मैटर में लगेगा यार इसमें मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा हुई है, हाँ फिर मैटर चेंज करके हम टाइप करेंगे। बस यही चीज़ें हैं। बाकी मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, टाइपिंग थोड़ा सा हार्ड है, लोगों के बहकाव नहीं आना है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, मेन है कि लोग डिस्क्वालीफाई इस परफेक्शन की वजह से कर जाते हैं। बहुत सारे आपके दोस्त मिलेंगे, बोलेंगे यार मैं तो यार 2 बार 3 बार फेल हो गया, मेरी घर पे स्पीड इतना रहती है यार, वहाँ जाने में पता नहीं क्या हो जाता है, धातली चलता है, ये है वो है। ऐसा कुछ नहीं है, धातली 0% चलता है टाइपिंग में। आप अपने आप को खुद से प्रिपेयर होकर जाइए, 100% गारंटी मेरी है, आपकी टाइपिंग निकल ही निकल जाएगी। बस ये जो मैं 2 महीने का बताया हूँ, अलग अलग स्टेप वाइज हमें क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है, क्या क्या चीज़ें हमें अपनाना है, ये आप अपनाइए। 100% श्योर मेरी तरह आप भी HCM बनिए, और आपका स्वागत है CRPF HCM की टीम। ओके, धन्यवाद। हाँ एक चीज़ और, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लास्ट में बोलूँगा आप इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और इसी तरह का वीडियो मैं डालता रहूँगा।
और टाइपिंग के रिलेटेड, सीआरपी की टाइपिंग के रिलेटेड अगर कोई भी आपको क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप क्वेरी कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा, नहीं तो मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा उस पर। बाकी धन्यवाद और जय हिंद दोस्तों।